नमस्कार दोस्तों। मदर्स डे के आज के अवसर पर मैं उन सभी माताओं के चरणों में वंदन करके घरेलू नुस्खे का पहला एपिसोड लॉन्च कर रही हूँ। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आएगा और समय समय पर हम हेल्थ के अनेक टिप्स के साथ मिलते रहेंगे। आप सभी का प्यार चाहिए। मिलते रहेंगे। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, श्री भगवान शरणम फ्रेना यूट्यूब चैनल आपका हार्दिक स्वागत करता है। मैं कल्पना आपके लिए लेकर आई हूँ हेल्थ और ब्यूटी टिप्स, और वो भी मेरी खुद की आजमाइश की हुई। तो आप इसे कल्पना दादी के नुस्खे भी कह सकते हो। सबसे पहले हम ट्राई करते हैं सर्दी और खांसी के लिए काली मिर्च पाउडर, शक्कर और शुद्ध घी मिला के उसे पेस्ट बना के सुबह ट्राई करो। भूखे पेट ट्राई करना है तो ज़्यादा फायदा हो सकता है। दूसरा, सौंठ पाउडर, शुद्ध घी और गुड़ की पेस्ट बना के उसे ट्राई करो। तीसरा, नींबू और शहद की जूसी पेस्ट बना के उसे भी ट्राई करो। सर्दी और खांसी में बहुत फायदा मिलेगा। अदरक और शहद को मिला के उसे पेस्ट बना के ट्राई करो। सर्दी खांसी में बहुत फायदा है। ओनियन को शहद के साथ मिला के पेस्ट बना के उसे भी ट्राई करने से सर्दी खांसी में बहुत फायदे मैंने पाए हैं। तुलसी के पत्ते शहद के साथ में मिला के उसे ट्राई करो, सर्दी खांसी गायब। हाँ तो दोस्तों, मेरे खुद के आजमाइश किए हुए ये सभी नुस्खे आपको कैसे लगे? अगर आपको पसंद आए हैं तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।